आपके भी डैशबोर्ड पे साउंड आ रहा है ना? अगर आपके भी डैशबोर्ड पे साउंड आ रहा है, प्लास्टिक नॉइज, अगर कुछ बजने का आवाज़ आ रहा है ना, उसके लिए बेस्ट सोल्यूशन है गाड़ी में म्यूजिक साउंड थोड़ा बढ़ा लो। अगर आप एक प्रॉब्लम के पीछे पड़ जाओगे ना, एक नॉइज़ के पीछे, बाद में आपका 1000 जगह से नॉइज़ निकल जाएंगे, तब तो आपको समझ नहीं आएगा क्या करना है। इसीलिए बेस्ट सोल्यूशन है आप गाना का आवाज़ बढ़ा कर दो, आपको डैशबोर्ड के चटर मोटर साउंड सुनाई नहीं देगा।